मेरा मास्क मेरी सुरक्षा का संदेश देते हुए मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश शासन श्री शिवराज सिंह चौहान के आह्वान पर प्रातः 11 बजे जिला अस्पताल के सामने 2 मिनट तक सायरन बजाकर कोरोना के प्रति जागरूकता का संदेश दिया गया। इस अवसर पर क्षेत्रीय विधायक श्री संजीव सिंह कुशवाहा, कलेक्टर डॉक्टर सतीश कुमार SP और साथ ही में पुलिस अधीक्षक मनोज कुमार सिंह सहित अन्य अधिकारीगण, जनप्रतिनिधिगण और कर्मचारीगण, स्काउट गाइड की छात्र छात्राएं अपने अपने मुंह पर मास्क लगाए हुए उपस्थित रहे। इस अवसर पर क्षेत्रीय विधायक श्री संजीव सिंह कुशवाहा, कलेक्टर डॉक्टर सतीश कुमार S और पुलिस अधीक्षक श्री मनोज कुमार सिंह ने बगैर मास्क निकलने वाले लोगों को मास्क पहनाए एवं दुकानों के सामने गोले बनाकर कोरोना को नियंत्रण करने का संदेश एवं समझाइश भी दी। इस दौरान कोरोना को हराना होगा, टीकाकरण कराना होगा के नारे भी लगाए गए। क्षेत्रीय विधायक श्री संजीव सिंह कुशवाहा ने इस अवसर पर कहा कि कोरोना वायरस से हर किसी को बचना है और अन्य लोगों को भी बचाना है। 3 उपाय: मेरी सुरक्षा, मेरा मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग और बार बार साबुन अथवा सैनिटाइजर से हाथ साफ करने से हम कोरोना से बच सकते हैं। कोरोना को हराने के लिए सभी इकट्ठे हो जाएं और आम जन और दुकानदारों को मास्क वितरित किए गए। इस अवसर पर कलेक्टर डॉक्टर सतीश कुमार S एवं पुलिस अधीक्षक श्री मनोज कुमार सिंह ने सोशल डिस्टेंसिंग सुनिश्चित करने वाले सर्कल गोले भी दुकानों के सामने निर्मित किए। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि कोरोना की दूसरी लहर आ गई है, अब सभी को सावधान रहना होगा। यदि लापरवाही करते हैं तो अपने परिवार एवं अपने जिले के लिए हम खतरा पैदा करेंगे। स्थिति भयानक न हो, इसीलिए हमें सावधान रहना होगा और हमें लापरवाही नहीं करनी है। इसलिए प्रत्येक नागरिक को कोरोना से अपना बचाव करना है और लापरवाही भरी न पड़े, इसलिए सावधानियों का पालन किया जाए। सामाजिक संगठन और धर्मगुरु इस कार्य में सहयोग करें। त्योहारों पर भीड़ न हो और मेरी होली मेरा घर का पालन करें। प्रत्येक दुकान के बाहर सर्कल गोले निर्मित कर सुरक्षा रखी जाए और दुकानदार अपनी दुकान में सैनिटाइजर अवश्य रखे, स्वयं मास्क पहने और ग्राहकों को भी मास्क पहनने के लिए प्रेरित करें। अपनी एवं बाकी सभी की सुरक्षा हमारा दायित्व है। कार्यक्रम में हमारे जिलाधीश महोदय, हमारे पुलिस अधीक्षक महोदय, हमारे अजीत मिश्रा जी, देखिए कोरोना की दूसरी लहर शुरू हो चुकी है और जो सावधानी हमने जिनकी वजह से हमारा देश और हमारा प्रदेश भी कोरोना के ऊपर वॉइस ऑफ राइट्स के लिए भिंड से श्याम सुंदर उपाध्याय की रिपोर्ट।